बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू मसारा किचन। मैं हूँ मारिया सैयद। मैं हूँ सबिका सैयद। आज मसारा किचन में बन रहा है जिंजर योगर्ट चिकन। और जिंजर योगर्ट चिकन बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है आधा किलो चिकन, आधा किलो दही, 2 टेबल स्पून जिंजर, इसको मैंने इस तरह से कटिंग कर लिया बिल्कुल बारीक, 1 टीस्पून गार्लिक जिंजर पेस्ट, 1 लार्ज टमाटो, उसको बारीक काट लिया है मैंने, 1 टीस्पून कुटी लाल मिर्च, 1 टीस्पून राई दाना, उसको मैंने पीस लिया है, 1 टीस्पून कुटी हुई काली मिर्च। इसको भी देखिए, ये आधी कुटी है आधी पीसी है, इसको दरदरा ही से दोनों चीज़ों को दरदरा से रखना है। जैसे कुटी लाल मिर्च होती है ना दरदरी सी, उसी तरह से इन तीनों चीज़ों को रखना है। 1 टीस्पून राई दाना पाउडर, 1 टीस्पून काली मिर्च पाउडर, 1 टीस्पून कुटी लाल मिर्च। और इसे बनाने के लिए मैं हाफ कप ऑयल यूज़ करूँगी और नमक हस्बे ज़रूरत। ऑयल गर्म हो चुका है। अब मैं इसमें बारीक कटी अदरक डालूंगी। अब इसे थोड़ा फ्राई करूंगी ताकि ऑयल में अदरक की अच्छी से खुशबू आ जाए और अदरक भी अच्छे से फ्राई हो जाए। अदरक फ्राई हो चुकी है। अब इसमें जाएगी बारीक कटे टमाटर। अब टमाटरों को मैं मैश करूंगी, थोड़ा सा गल जाने पे बिल्कुल इसे मैश कर लेना है। टमाटर मैश हो चुके हैं। अब इसमें जाएगी दही, साथ ही जाएगी चिकन, इसे मिक्स कर लें अच्छे से। अब इसमें जाएगा अदरक लहसुन का पेस्ट, साथ ही राई पाउडर, कुटी लाल मिर्च, कुटी काली मिर्च, नमक हस्बे ज़रूरत। इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स करूंगी। मिक्स करने के बाद अब इसमें बॉइलिंग आनी स्टार्ट हो चुकी है। अब मैं इसे स्लो करके चिकन को गलने के लिए कवर कर। चिकन यहाँ पे गल चुकी है। देखिए ये मसाला जो है ये इतना थिक है, मैंने इसको थोड़ा सा यहाँ पे भुना है, उसके बाद इसको इतना थिक रखा है। ठंडा होने पे ये और थिक होगा। इसको मैं थोड़ा और भूनूंगी। बोलो, मज़ेदार जिंजर योगर्ट चिकन रेडी हो चुकी है। इसके साथ ही आप हमें दुआओं में याद रखिएगा और अब हमें इजाज़त दीजिए। मैं हूँ मारिया सैयद। मैं हूँ सबिका सैयद। अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफिज़।